दोस्तों यहाँ पे देखिए लड़की यहाँ पे अपने चप्पल को लेके यहाँ पे बैठ जाती है। उसका हस्बैंड आता है पहनने के लिए, बोलती है देखिए इसके आगे क्या होता है। हे भोलेनाथ, हमारी वीडियो को जो लाइक शेयर सब्सक्राइब करे उसके माता पिता को उम्र 200 साल कर देना। प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। देखिए यहाँ पे आ जाता है, फिर आने के बाद इसको एक वहाँ से उठा लेता है कप, और कप इसको देता है। फिर देखिए क्या करेगा, अभी पैसा देगा इसको, फिर पैसा देता है गाइस। देखिए पैसा दे रहा है, अभी पैसा दे रहा है। पैसा लेके फिर देखिए लड़की कुछ बोल रही है मगर उसको समझ में नहीं आ रहा है। कप को उसको देने के लिए नहीं बोलती है, फिर जैकेट दे के वहाँ से गुस्सा होकर भाग जाती है।